हिफाजती अफवाज़ ने जुमा के रोज़ जम्मू कश्मीर के सोपियान ज़िले से फरार होते वक्त तराल में मुख्तलिफ़ दहशत गर्द हिज के सात दहशतगर्दों को दो अलग अलग मुड़भेड़ में हलाक कर दिया हलाक किए गए दहशतगर्दों में अनसार गजवतुल हिंद के मुखिया इम्तियाज़ शाह हिजबुल मुजाहिद्दीन और लश्कर तयबा के जंगजू शामिल थे एक पुलिस अफसर ने बताया कि मस्जिद में छुपे हुए दहशतगर्दों को हथियार डालने के लिए एक दहशतगर्द के भाई और इमाम को भेजा गया ताकि वह उन्हें समझाकर बाहर ले आए लेकिन ये बेफायदा रहा इसके बाद आंसू गैस का इस्तेमाल से उन्हें बाहर निकाला गया जिसके बाद फायरिंग शुरू हो गया जिसमें सभी हलाक हो गए और चार फौजी भी जख्मी हो गए इस मुजादले में गोला बारूद या ग्रेनेड का इस्तेमाल नहीं हुआ सिर्फ दोनों तरफ से गन फायरिंग हुआ इस दौरान श्रीनगर के जीओसी के लेफ्टिनेंट जनरल डीपी पांडे ने बताया कि फ़ौज दो स्ट्रेटजी पर काम कर रही है जिसमें इलाकाई लोगों को दहशत गर्दों के साथ जाने से रोकना और सोशल मीडिया के जरिए दहनसाजी करना शामिल है लेकिन किसी ने भी हथियार उठाया तो उसके साथ सख्ती से पेश आया जाएगा इलाकाई जंगजू को सरेंडर करने के मौके दिए जाएंगे उन्होंने आगे कहा कि कश्मीर पुर अमन होना चाहता है लेकिन ज़ुनूबी और मरकजी हिस्से में अभी भी तशद परस्त ख्याल बाकी हैं वही कुछ वालदे अपने बच्चों को जंगजू से बचाने के लिए फ़ौज से रबता कर रहे हैं हती कि उनके बच्चों को कुछ वक्त के लिए जेल में ही क्यों न रखना पड़े ये एक सबब है कि जंगजू में पिछले साल के मुकाबले मजीद गिरावट आई है